आपने कई बार कुछ कायरोप्रैक्टर को वीडियो बनाते हुए देखा होगा यूट्यूब पे, जिससे कि वो एक पेशेंट को दबाव देते हैं। दबाव देने पर एक आवाज़ आती है। आवाज़ आने से क्या होता है कि पेशेंट का रोग ठीक हो जाता है। मान लीजिए उसको सर्वाइकल है, उसको घुटनों का दर्द है, उसको कमर का दर्द है, वो ठीक हो जाता है। तो क्या आप लोग चाहते हैं कि ये जादू आप लोगों के हाथों में भी आ जाए? तो हम आपके लिए नववर्ष पर लेकर आए हैं एक बहुत ही शानदार वर्कशॉप, जिसमें कि हम आपको सिखाएंगे बोन बैलेंसिंग, बॉडी बैलेंसिंग, ऑर्गन बैलेंसिंग और पेन मैनेजमेंट, जिसमें कि आप हर दर्द को दूर कर पाएंगे। इसके साथ हम नववर्ष के तोहफे के रूप में आप सभी लोगों को इसके साथ एडिशनल बोनस के रूप में सिखाने जा रहे हैं कपिंग थेरेपी, जिसकी क्लासेस खुद मेरी वाइफ किरण दीक्षित लेंगी, जो कि एक कपिंग थेरेपिस्ट है, हिजामा थेरेपिस्ट है। उसके साथ साथ हम आपको सिखाएंगे दूसरी थेरेपी, सुजोक एक्यूप्रेशर। उसके बाद तीसरी थेरेपी हम आप लोगों को सिखाएंगे थेरेपेटिकली मसाज, और इसके साथ अन्य थेरेपियां जो हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं तोहफे के रूप में, जो कि निःशुल्क रहेंगी कायरोप्रैक्टिक थेरेपी सीखने के साथ, जिसकी 5 दिन की हम क्लासेस लेंगे 1 to 1 आप सभी लोगों के साथ ऑफलाइन, और बाकी क्लासेस रहेंगी ऑनलाइन। तो देर ना कीजिए, दिए गए नंबर पे कॉल कीजिए, मैसेजेस कीजिए, पूर्ण रूप से जानकारी लीजिए और अपनी सीट अभी बुक करवाइए।